हेलो गाइस, मैं आकांक्षा आपके अपने आकांक्षा हेल्दी लाइफस्टाइल चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको लौंग के फ़ायदों व नुकसान के बारे में बताऊँगी, जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, तो लास्ट तक मेरे वीडियो को ज़रूर देखते रहिए और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच पाएँ। जैसा कि अब ठंड का मौसम चल रहा है और हमें अपनी बॉडी को गर्म रखने के लिए गर्म चीज़ खाने की ज़रूरत होती है, जिससे हम सर्दी, खांसी और अन्य रोगों से बच पाएँ। तो आइए जानते हैं लौंग के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। लौंग को हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। यह हमारे घरों में मसाले में और पूजा के काम में भी उपयोग की जाती है और आपके खाने को स्वादिष्ट बना देती है। यह एक मसाला नहीं है बल्कि एक जड़ी बूटी है जो औषधीय रूप में यूज़ की जाती है। जी हाँ, लौंग व इसका तेल दोनों ही बहुत लाभकारी होते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटीवायरल, एंटीसेप्टिक, एंटीफ्लेमेटरी और एनाल्जेसिक जैसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। लौंग में एक बहुत महत्वपूर्ण यौगिक होता है यूगेनॉल। जी हाँ, इसके अलावा इसमें पोटेशियम, सोडियम, फास्फोरस, आयरन, मैग्नीज, फाइबर, आयोडीन, विटामिन के, विटामिन सी और ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होता है और कैल्शियम और मैग्नीशियम बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं। यह आसानी से आपको सब जगह मिल जाती है। लौंग में एंटी फ्लेमेटरी व एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज़ होने के कारण यह दांत दर्द में बहुत हेल्प करती है और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ होने के कारण दांत में जो इन्फेक्शंस को फैलने से यह रोकती है। जो इन्फेक्शन हो जाता है दांतों में, उसको फैलने से ये रोकती है। इसके तेल को आप रुई के फोए में लगाकर दांत के नीचे थोड़ी देर रखने से बहुत आराम मिलता है दांत के दर्द में। एक दो लौंग को मुंह में चबाने से सांसों की बदबू में छुटकारा मिल जाता है और लौंग को पानी में उबालकर उस पानी से कुल्ला भी आप कर सकते हैं, जिससे आपके मुंह की बदबू बहुत हद तक कम हो जाती है। प्रेग्नेंट वुमेन को उबकायानी या उल्टी की समस्या होने पर या जी मिचलाने पर इसकी एक दो कलियां चबा सकते हैं या इसके तेल की एक दो बूंद रुमाल पर डालकर सूंघ सकते हैं। जी हाँ, इससे आपको आराम मिलेगा। जैसा आपका जी मिचलाता है, प्रेग्नेंट जो वुमेन होती हैं उनका जी मिचलाता है, तो उसमें ये बहुत अच्छा लाभ पहुंचाता है। अगर आपको पेट फूलना, ब्लॉटिंग या डाइजेशन संबंधी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप खाने के बाद एक दो लौंग चबाकर खा सकते हैं, आपको आराम मिलेगा। लौंग का तेल जोड़ों के दर्द व मांसपेशियों में जो दर्द होता है उसमें बहुत लाभ पहुंचाता है। आप जोड़ों और हड्डियों की ताकत बढ़ जाती है और आपके जो जोड़ हैं और हड्डियां हैं उनकी आप ये जो तेल होता है वो उनकी ताकत को और बढ़ा देता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम में ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं जो बहुत हेल्प करते हैं। दर्द होने पर लौंग के तेल में बादाम या जैतून का तेल मिलाकर मालिश करने से बहुत आराम मिलता है। सर्दी या गले में खराश हो, वायरल हो गया हो तो होने पर 2 या 3 बार दिन में लौंग की चाय या इसके पानी का भपारा लेने पर आपको बहुत अच्छा आराम मिलता है इसका। आप इसमें इसका पानी बनाने के लिए क्या करेंगे, आपको 2-3 लौंग लेनी है और 1 गिलास पानी में आप उसको उबाल लीजिए और धीरे धीरे करके आप उसको गरम गरम पिएंगे तो आपको बहुत आराम मिलेगा। लौंग के तेल को कान दर्द में होने पर यूज़ कर सकते हैं, जिससे बहुत जल्दी आराम मिलता है। लौंग का तेल और नारियल के तेल को जैसे 1 बूंद लौंग का और 10 बूंद नारियल के तेल की मिलाकर डेली लगाने से मुहासों के निशान और ब्लैक हेड्स और स्किन प्रॉब्लम्स में बहुत हेल्प करता है ये। आप इसको ज़रूर ट्राई करें एक बार। लौंग की चाय पीने से तनाव से मुक्ति मिलती है और मन शांत हो जाता है। यूगेनॉल होने के कारण मसल्स को रिलैक्स करता है। ये तो थे हमारे लौंग के फ़ायदे। अब इसके कुछ नुकसान भी हैं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि एक सिक्के के 2 पहलू ज़रूर होते हैं। जिसका फ़ायदा है उसका नुकसान भी ज़रूर होता है अगर उसको सही तरीके से नहीं लिया जाए। क्योंकि लौंग बहुत गर्म होती है, इसलिए इसका ज़्यादा सेवन आपके लिए हानिकारक हो सकता है। इसीलिए ज़्यादा मात्रा में लेने से बचें। इसका ज़्यादा यूज़ किडनी व आंतों को नुकसान पहुंचा सकता है और इससे एलर्जी भी हो सकती है। गर्म होने के कारण बॉडी में
जलन भी हो सकती है। जी हाँ, ये बहुत इसकी तासीर गर्म होती है, तो इसलिए इसके ज़्यादा सेवन से आपको ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स होती हैं, इसको उनका सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए। अगर कोई दवाई ले रहे हैं आप, तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर परामर्श ले लें। लौंग, अब मेन ये आता है कि लौंग हमें कितनी दिन में कितनी संख्या में खा लेनी चाहिए। तो लौंग को हम एक दिन में केवल 2 या 3 संख्या में ले सकते हैं, इससे ज़्यादा बिल्कुल ना लें। तो इसके दुष्प्रभावों से न घबराएं और इसकी मात्रा का ध्यान रखें, इसे ज़्यादा ना लें और इसका लाभ उठाएं। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मेरे वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें, जिससे और अपनी प्लेलिस्ट में ऐड कर लें ताकि उसे आप दोबारा देख पाएँ। तो फिर मिलती हूँ मैं अपने एक नए टॉपिक के साथ अपनी एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।